दोस्तों, एक इंसान का प्लेन के ऊपर चढ़ना काफी मुश्किल होता है। ऐसे में एक विशाल प्लेन को कैसे साफ किया जाता है। और तो और एक प्लेन के अंदर दो कंट्रोल व्हील लगे होते हैं। ऐसे में दोनों पायलट व्हील को अलग अलग दिशा में घुमा दे तो प्लेन का क्या होगा चलिए जानते हैं। दोस्तों, एक गंदा एरोप्लेन साफ एरोप्लेन के मुकाबले ज्यादा फ्यूल खर्च करता है। ऐसे में प्लेन को रोज साफ करना पड़ता है। इसको साफ करने के लिए तेज प्रेशर वाले पाइप का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इससे काफी ज्यादा पानी खर्च होता है। इसीलिए बाद में इनको इंसानों द्वारा पोछे से साफ किया जाने लगा, जो काफी मुश्किल काम था। लेकिन अब इनके लिए बड़ी बड़ी हाइड्रोलिक मशीन बनाई गई है, जिससे प्लेन को आसानी से साफ किया जा सकता है। वहीं प्लेन में दो कंट्रोल व्हील तो होते हैं, लेकिन ये अंदर से एक दूसरे से जुड़े होते हैं। इसीलिए एक पायलट व्हील को जिस दिशा में घुमाता है, दूसरा व्हील भी अपने आप उसी दिशा में घूमने लगता है।